Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العظيم نون الله أعلم بمراده بذلك بسم الله الرحمن الرحيم كترجمته आपको मालूम है शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़े मेहरबान निहायत रहम वाले हैं। नून इसका माना अल्लाह ही को मालूम है। वल कलमी वमा यस्तुरून कसम है कलम की और कसम है उन फरिश्तों की जो लिखते हैं आमाल लिखने वाले फरिश्ते हैं। मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून कि आप अपने रब के फजल व करम से मजनून नहीं हैं जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करने वाले कहते हैं। व इन्न लका अजरन गैर ममनून और बेशक आपके लिए ऐसा अजर है जो कभी खत्म होने वाला नहीं। وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اور بے شک آپ اچھے اخلاق کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں۔ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ تو ان کی بےہودہ باتوں پر آپ غم نہ کیجئے عن قریب آپ بھی دیکھ لیں گے اور یہ لوگ بھی دیکھ لیں گے۔ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ کہ تم میں سے کس کو جنون تھا۔ ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله آپ کا پروردگار اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹکا ہوا ہے۔ وہ اعلم بالمهتدين اور وہ راہ راست پر چلنے والوں کو بھی خوب جانتا ہے۔ یہ 29ویں پارے کی دوسری سورت ہے سورۃ القلم۔ ये सूरत मक्के में नाजिल हुई है और 50 आयतें हैं इसके अंदर दो रुकू हैं। अल्लामा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जो आदमी इस सूरत को ख्वाब में पढ़ेगा अल्लाह ताला अपनी खुसूसी मेहरबानी उसके साथ फरमाएंगे और इसी तरह अल्लाह का दर्जा भी उसको अता फरमाएंगे। नून ये उन हुरूफ़े मुकद्दरात में से है जिनका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं है। मैंने अलिफ लाम मीम के शुरू में जब कुरान करीम की तफसीर शुरू हुई थी तो मैंने अलिफ लाम मीम के ज़ेल में बतलाया था कि ये अल्लाह ताला की तरफ से कोड वर्ड है। हरूफ मुकद्दरात हैं जिनका मतलब नबियों को तक भी मालूम नहीं है। इसका मतलब और मकसद सही तौर पर अल्लाह ताला ही जानते हैं। वल कलम वमा यस्तुरून अल्लाह ताला ने यहाँ पर दो चीजों की कसम खाई। एक तो कलम की कसम खाई और दूसरा फरिश्तों की जो तकदीर लिखने वाले फरिश्ते हैं
جو تمام انسانوں کے جنات کے اعمال لکھنے والے فرشتے ہیں ان کی قسم کھائی. جب بھی کوئی آدمی کوئی بڑی بات کہتا ہے, کوئی اونچی بات کہتا ہے, تو اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے, اپنی بات کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کھاتا ہے. مثال کے طور پر مجھ پر کچھ لوگ شک کر رہے ہوں کہ میں نے فلاں غلط کام کیا ہے, تو اب میں اپنی حیثیت کو ظاہر کرنے کے لیے, اپنے اوپر سے انسان کو ہٹانے کے لیے خدا کی قسم کھاؤں گا. اللہ کی قسم, یہ تمام باتیں میرے اوپر الزام ہیں, میں نے ایسا نہیں کیا. تو بات مضبوط ہو جاتی ہے, اس بات میں وزن پیدا ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت قرآن مجید میں اس صورت کو اتارنے والے ہیں, اور اللہ کی زبان سے نکلنے والا یہ کلام ہے. اللہ تعالیٰ قلم کی اور فرشتوں کی, جو تقدیر اور اعمال لکھنے والے فرشتے ہیں, ان کی قسم کھا کر کے بتلا رہے ہیں کہ یہ بات بہت ہی زیادہ وزنی ہے, معمولی نہیں ہے. ما انت بنعمت ربک بمجنون, کہ آپ اپنے رب کے فضل و کرم سے دیوانے نہیں ہیں, مجنون اور پاگل نہیں ہیں. کفار مکہ, عرب کے مسلم دشمن لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ کہتے تھے. یہ پاگل ہے, نعوذ باللہ, یہ مجنون ہے, اس کے دل میں دماغ میں جب جو بات آتی ہے یہ بول دیتا ہے, اور سب کی باتوں سے ہٹ کر کے الگ الگ عجیب عجیب قسم کی باتیں بیان کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اللہ کی وحدانیت کی ان کو دعوت دی, تو چونکہ وہ اپنے باپ داداؤں کو دیکھتے ہوئے ان کی طرح بتوں کی پوجا اور پرستش کرتے ہوئے آ رہے تھے, جب ایک اللہ کی عبادت کی بات ان کے سامنے رکھی گئی تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ اور پاگل کہا, جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوئی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اطمینان دلانے کے لیے, تسلی دینے کے لیے قلم اور تقدیر لکھے جانے والے فرشتوں کی قسم کھا کر اللہ نے فرمایا کہ آپ پر اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں ہیں کہ آپ کو اللہ نے نبی بنایا, نبوت کا اہم عہدہ, نبوت کی اہم ذمہ داری آپ کے اوپر ڈالی, اور آپ دعوت و تبلیغ کے لیے لوگوں کے پاس جاتے ہیں, ان کو سیدھے راستے کی دعوت دیتے ہیں, اور پھر آپ کے اخلاق اتنے اچھے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی مال لا کر کے امانت کے طور پر رکھتا ہے, آپ اس میں ذرہ برابر ادھر ادھر نہیں کرتے, آپ ذرہ برابر اس میں خیانت نہیں کرتے, اور اسی طرح آپ جب بھی بات کرتے ہیں تو ہمیشہ سچ سچ بولتے ہیں, جھوٹ کبھی نہیں بولتے. تو اتنی ساری نعمتیں اللہ کی آپ کے اوپر ہیں, اگر یہ لوگ آپ کو دیوانہ کہیں گے تو آپ حقیقت میں دیوانے نہیں ہیں, بلکہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں آپ پر اللہ کا فضل و کرم ہے, آپ بالکل مایوس نہ ہو, آپ اللہ کی طرف سے دیوانے نہیں ہیں, پاگل نہیں ہیں. پھر فرمایا وَإِنَّكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ, بے شک آپ کے لیے, آپ جو اللہ کے احکامات کی تبلیغ کر رہے ہیں, ایسا اجر اللہ نے رکھا ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. دنیا میں کوئی آدمی کسی کا کام کرتا ہے تو اس کو اس کا اجر دیا جاتا ہے. مزدوری کرنے والا ہے, جب مزدوری مکمل ہو جاتی ہے تو اس کی مزدوری اسے مل جاتی ہے, وہ مزدوری اس کی اجرت وقتی طور پر فائدہ دینے والی ہے. لیکن اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ جو دعوت و تبلیغ کا اونچا کام کر رہے ہیں, کافروں کے پاس جا کر اللہ کی وحدانیت کا سبق پڑھا رہے ہیں, اس کا اجر ایسا اجر ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, اور بے شک آپ
اچھے اخلاق کے اعلیٰ درجے پر فائز ہے۔ پہلی چیز تو یہاں پر یہ سمجھنے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قلم کی قسم کیوں کھائی اور فرشتوں کی جو تقدیر لکھنے والے ہیں ان کی قسم کیوں کھائی۔ حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، یہ حدیث ترمذی شریف میں ہے، اور اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث غریب ہے۔ اس میں حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ نے نقل کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالی نے دنیا کو بنانا تھا تو دنیا کے بنانے سے بہت پہلے قلم کو پیدا فرمایا، اور سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا اور قلم سے فرمایا اکتب، لکھو۔ قلم نے پوچھا کہ میں کیا لکھوں؟ اللہ تعالی نے فرمایا کہ وہ ساری باتیں لکھو جو ہو گئی ہیں، اور وہ ساری باتیں لکھو جو ہونے والی ہیں، اور قیامت تک آنے والی تمام مخلوقات کے بارے میں تمام طرح کی تقدیر کی باتوں کو لکھ دو۔ تو قلم نے اسی وقت ساری چیزوں کو لکھنا شروع کیا اور پوری باتیں قلم نے لکھ ڈالی۔ جب پوری باتیں لکھ کر ختم ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے قلم پر مہر لگا دیا، سیل لگا دیا کہ اب قلم چل نہیں سکتا۔ ایک اور روایت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری مخلوقات کی تقدیر قلم کے ذریعے سے دنیا کے پیدا ہونے سے 50,000 سال پہلے ہی لکھ دیا، سارے اندازے لکھ دیے کہ کس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کون خوشی کی حالت میں زندگی گزارے گا، کس کے ساتھ کیسے غم کا ماحول آئے گا، اور کون مالدار ہوگا، کون غریب ہوگا، کس کی موت کب آئے گی، کس کی عمر کتنی ہوگی، ہر چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کے پیدا ہونے سے 50,000 سال پہلے ہی سب کی تقدیریں لکھ دی۔ اللہ اکبر، یہ قلم نے 50,000 سال پہلے قیامت تک آنے والی تمام مخلوقات کی تقدیروں کو لکھ دیا، اور یہ بات کے حدیث میں ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کا تخت، اللہ تعالیٰ کا حکومت اور اقتدار پانی پر تھا، اللہ کا تخت پانی پر رکھا ہوا تھا۔ اس وقت میں اللہ تعالیٰ نے قلم کو حکم دیا کہ تم لکھو، اور بعض روایتوں میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قلم سے مراد قلم کی روشنی ہے، اور جس کا طول و عرض زمین و آسمان کے درمیان جتنی جگہ ہے پوری دنیا میں، اس کے آگے اس کا درمیانی حصے کے برابر جو ہے اس قلم کی روشنی تھی۔ تو جو چیز اہم اور عظمت والی ہوتی ہے اس کی قسم اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کھائی ہے قلم کی، اور پھر جو فرشتے کاتبین اعمال ہیں، لوگوں کے اعمال کو لکھنے والے ہیں، یہ فرشتے بھی بہت درجہ رکھنے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخلوق کی قسم اس لیے نہیں کھائی کہ ان کا مرتبہ اللہ سے بڑا ہے، اللہ تعالیٰ نے مخلوق کے سامنے ان چیزوں کی قسم کھائی کہ یہ چیزیں تم سے بہت بڑی ہیں۔ اور دیکھیے، میں قسم کھاتا ہوں، اپنی قسم کھاؤں، میرے سے چھوٹے لوگوں کی قسم کھاؤں، تو اس کی اہمیت نہیں ہوتی، اس کی بڑائی نہیں ہوتی۔ ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ سر پر ہاتھ رکھ کر کہتے ہیں میری ماں کی قسم، ہوتا ہے نا، ماں کی قسم کھانے سے اس قسم کا درجہ بڑھتا ہے، حالانکہ شریعت میں منع کیا گیا ہے، یہاں تک کہ قرآن کی بھی قسم کھانے سے روکا گیا ہے، لیکن اگر کوئی قرآن کی قسم کھائے گا تو بھی قسم جو ہے وہ ثابت ہو جائے گی، جاری ہو جائے گی،
agar ustazam kontur de to uski uska kafara ada karna padega wo hanif ho jayega lekin main batlana ye cha raha hu ke insaan ki qaddo-qamat se uski buzurgi aur bartari se jo cheez badi ho uski qasam khayi jaye to ahmiyat badh jati hai to ab ye qalam jisne insaanon ke paida hone se pehle tamam makhlooqat ke paida hone se pehle balki zameen aur aasman ke paida hone se 50,000 saal pehle sare logon ki taqdeeron ko likha to us qalam ki qadr aur qeemat maqamon martaba bahut buland ho gaya hai isliye allah ne uski qasam khayi iska matlab ye nahi hai ke qasam allah ne qalam ki khali to allah se qalam ka maqamon martaba buland ho gaya ye qasam allah ne है कि ये कलम तुम्हारे से मर्तबे में बाल बुलंद और आला है और फरिश्ते वो हमसे आला मखलूक है जब अल्लाह ताला कोई हुक्म फरिश्तों को देते हैं फरिश्ते जर्रा बराबर अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युमरून व अल्लाह ताला की जर्रा बराबर नाफरमानी नहीं करते अल्लाह जो हुक्म देते हैं उस हुक्म पर फौरन को अमल करते हैं तो फरिश्ते नूरानी मखलूक है गुनाहों से पाकीज़ा मखलूक है अगर इंसान के अंदर गुनाह ना हो तो वो फरिश्तों से आला दर्जे की मखलूक है लेकिन चूंकि हम गुनहगार हैं हमारे नामे आमाल में सियाह धब्बे गुनाहों के लगे हुए हैं इसलिए हम फरिश्तों से दर्जे में कम हो जाते हैं जब गुनाह करते हैं तो अल्लाह ताला ने कलम की और फरिश्तों की कसम खाई फिर क्या फरमाया कि आप मजनून और दीवाना नहीं हैं प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लोग कहते थे कि ये कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं और दीवानों जैसी इनकी हरकतें हैं मामूली मामूली गरीब किस्म के लोग इनके पास आते हैं और उन्हीं के इर्द गिर्द रह करके ये अपनी दावत और तबलीग का काम करते हैं और ये पागल ही कर सकता है जब ये लोग ऐसी बातें कहते थे तो अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें आप पर हैं तो आप घबराएं नहीं आप जो है महमूम ना हो गमजदा ना हो अल्लाह ने आपको दीवाना नहीं बनाया है बल्कि आगे फरमाया फसतुबसिरु व युबसिरून ये जो लोग बेहुदा बातें कर रहे हैं आपको दीवाना बना रहे हैं अनकरीब आप उनको देखेंगे और वो भी देख लेंगे कि कौन दीवाना है कौन मजनून है कौन जलील और रुसवा है कसमे बदर का मौका इन आयतों के नाजिल होने के बाद पेश आया तो अल्लाह ताला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जो बेहुदा बातें बकते थे जो काफिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते थे जो आपको मजनून और दीवाना और पागल कहते थे अल्लाह ताला ने उनको मिटा दिया उनके नामो निशान को खत्म कर दिया वो सारे लोग जंगे बदर में मारे गए तो अल्लाह ताला इसी की तरफ इशारा कर रहे हैं कि अनकरीब आप देखेंगे और वो भी देख लेंगे कि कौन दीवाना है किसको जुनून लगा हुआ है तो जो आदमी अकलमंद होता है वो ऊपर तरक्की पर जाता रहता है कभी वो तनज्जुली की तरफ पीछे की तरफ नहीं आता इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप इनकी बेकार बातों का गम न कीजिए अनकरीब इन लोगों को खुद समझ में आ जाएगा कि जिसको हम दीवाना कहते थे वो तो इतना शाना और इतना अकलमंद निकला कि एक बार दीगरे लोग उसके दीवाने होते जा रहे हैं उसके परवाने होते जा रहे हैं उसकी बात को सुन सुन कर उसके दीन में बड़ी तेजी के साथ चले जा रहे हैं दीवाना आम तौर पर ऐसा नहीं होता दीवाने को खुद अपना ख्याल नहीं रहता वो दूसरों को कहाँ सीधा रास्ता बतलाएगा दूसरों को कहाँ से अच्छी बातें बतलाएगा दूसरों को कहाँ से राह रास्ते पर लाएगा इसी को अल्लाह ने फरमाया
ke galat raste se aap hatate hain logo ko sachi baatein batate hain aapke paas log maang karte hain to aap usme zarra barabar qiyadat nahi karte aur ye khud log aapke aala akhlaq ke mail hain maanne wale hain wa innaka la ala khuluqin azim beshak aap acche akhlaq ke aala karne par faiz hain maamooli karne par bhi Huzur Ekrem sallallahu alaihi wa sallam ne khud irshad farmaya innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq mujhe Allah taala ne tamam akhlaq ke aala darjon par faiz karke bheja hai aur mujhe akhlaq ke tamam darjon ko mukammal karne ke liye bheja hai yahi wajah thi ke aap sallallahu alaihi wa sallam ke duniya mein aane se pehle लोगों के अंदर इतने बुरे अखलाक पाए जाते थे कि वो हमेशा जुल्म करते थे जिंदा बच्चियों को जमीन में गाड़ देते थे और एक दूसरे का नाहक कत्ल करते थे एक दूसरे का माल जबरदस्ती हड़प लेते थे हर बुराई उनके अंदर मौजूद थी लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए आपने हर एक के साथ अच्छाई का मामला फरमाया अगर कोई आपको तकलीफ पहुंचाता आपको कोई ताने मारता आपके साथ गालम गलोच करता आप उसका बदला उसकी बुराई का बुराई से नहीं लेते थे बल्कि अच्छाई से लेते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अच्छे अखलाक की दावत को अपना फरीजा समझते थे हजरत अम्मी जान आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने अच्छे अखलाक वाले थे कि सारा कुरान उनके अखलाक हैं का नखुलुहु अल कुरान और हजरत अम्मी आयशा फरमाती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं कि बाहर अखलाक वाले थे घर के अंदर अखलाक वाले नहीं थे बल्कि फरमाती हैं कि दोनों जहां के सरदार होने के बावजूद तमाम नबियों के सरदार होने के बावजूद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम खुद करते थे घर का काम काज करते थे और आपने कभी किसी औरत को नहीं मारा कभी किसी खादिम को नहीं मारा हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु बचपन से हुजूर की खिदमत में रहे और फरमाते हैं कि मैं 10 साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करता रहा आपने मुझे कभी नहीं डांटा कभी ये भी नहीं कहा कि ऐसा क्यों किया ऐसा क्यों नहीं किया अंदाजा लगाने की बात है कि हमारे पास कोई थोड़ी देर खिदमत करने के लिए आता है वो जरा इधर उधर करता है कभी पेशी करता है हम गुस्सा हो जाते हैं अरे कैसा नालायक है बस सलीमा है तुझे सलीमा तक नहीं आता तरीका तक मालूम नहीं बेठंगा है उठंगल है बताए हम क्या क्या बातें बोलते हैं उसके बारे में लेकिन हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु फरमा रहे हैं कि मैंने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल तक खिदमत की आपने मुझे कभी नहीं डांटा कभी मुझे ये नहीं कहा कि ऐसा क्यों किया ऐसा क्यों नहीं किया कभी मलामत तक नहीं की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमा दिया कि मैं अखलाक के तमाम दर्जों को मुकम्मल करने के लिए भेजा गया हूँ तो दुनिया में कयामत की सुबह तक कोई आदमी हुजूर से आला अखलाक वाला पैदा हो ही नहीं सकता आपके अखलाक इतने बुलंद वाला है अपने तो अपने गैरों को भी इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा मानना पड़ेगा कि दुनिया में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे अखलाक वाला इंसान न पहले पैदा हुआ न अब मौजूद है न कयामत की सुबह तक पैदा हो सकता है तो इतने आला अखलाक से अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नवाजा था और इसके बेशुमार वाकयात हम सुनते रहते हैं अपनी जिंदगी में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि اكمل المؤمنين ايمانا احسنهم اخلاقا ایمان والوں میں سب سے کامل ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق سب سے زیادہ اچھے ہوں اب کوئی آدمی نمازی ہے دیندار ہے داعی ہے اور صدقہ خیرات کرنے والا ہے ہمیشہ اچھے کام کرنے
वो लोगों से बात करता है, उसकी बातों से जहर निकलता है, उसकी बातों से दिल टूट जाते हैं, उसकी बातों से आपस में दूरियां पैदा हो जाती हैं, रिश्ते नातों में दरार पैदा होती है, उसके आमाल सारे उसके सर के ऊपर से गुजर जाएंगे, एक अमल को भी अल्लाह कबूल नहीं फरमाएंगे। जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक औरत आई, एक औरत के बारे में लोगों ने बताया कि ये औरत बड़ी इबादत गुजार है, नमाज भी पढ़ती है, रोजे भी रखती है, कुरान की तिलावत भी करती है, जिक्र और अज़कार भी करती है, खूब इबादत करती है, लेकिन इसके अखलाक लोगों के साथ अच्छे नहीं है, इसका बर्ताव सही नहीं है, लोगों से ये बातें करती है तो इसकी जबान से लोगों को तकलीफ होती है, मुंह फट है, जबान खराब औरत है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये औरत जहन्नमी है, जहन्नम में जाएगी। पता क्या चला? उसकी नमाज, उसका रोजा, उसका सदका, उसकी कुरान की तिलावत और उसके सारे नेक आमाल बद अखलाकी की वजह से पूरे के पूरे जाये और बर्बाद हो गए। फिर दूसरी औरत के बारे में सहाबा के दरमियान में तज़किरा हुआ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत के बारे में सुना कि एक औरत है, इबादत गुजार नहीं है, नमाज नहीं पढ़ती, रोजे नहीं रखती और इतने अच्छे अमल में लगने वाली भी नहीं है, लेकिन उसकी बातों से लोग बहुत ज्यादा मुतासिर होते हैं, करीब आते हैं, उसकी वजह से लोग बहुत खुश होते हैं। हुजूर ने फरमाया अगरचे के वो बेनमाजी है, अगरचे के वो इबादतों में लगने वाली नहीं है, लेकिन फिर भी हुजूर ने फरमाया कि ये जन्नती है, अच्छे अखलाक की वो मालिक है, लोग उससे खुश रहते हैं, लोगों का दिल उससे नहीं टूटा, तो वो औरत जन्नती है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मा युज़ाउ फिल मीज़ान असफल मिन खुलुकिन हसन, कियामत के दिन जो तराजू आमाल के तौलने के लिए रखा जाएगा उसमें सबसे ज्यादा वजन पैदा करने वाली चीज अखलाक होगी, लोगों के अखलाक होंगे। अगर किसी ने अच्छे अखलाक का मुजाहरा अपनी जिंदगी में किया होगा उसका बलड़ा अखलाक की वजह से सबसे ज्यादा भारी होगा। यहाँ पर इस बात की तालीम आपको दी गई है कि तुम जो है नमाजें पढ़ो, रोजे रखो, सदका और खैरात दो, कुरान करीम की तिलावत करो, ज़कात अदा करो, हज अदा करो, दूसरी इबादतों में लगो, लेकिन सबसे पहले अपने अखलाक को दुरुस्त बनाओ। अगर तुम्हारे अखलाक की दुरुस्त नहीं है, तुम आमाल पे आमाल, आमाल पर आमाल कर रहे हो, इबादतों पर इबादतें कर रहे हो, तो सारी इबादतें जाये और बेकार हो जाएंगी। इसलिए देखने में ये बात बहुत ज्यादा आती है कि एक आदमी नमाजी होता है, सारे लोग उसको दीनदार कहते हैं, नमाजी और हाजी कहते हैं, लेकिन अखलाक के एतबार से वो बहुत गिरा हुआ होता है। जबान खोलता है तो जहर उगलता है, जबान खोलता है तो लोगों के अंदर नफरतें पैदा होती हैं, जबान खोलता है तो आपस में लड़ाइयां और झगड़े पैदा होते हैं, जबान खोलता है तो इतनी लज्जर और इतनी गंदी बातें निकलती हैं कि लोग उसकी उससे दूर भागते हैं। तो ये बहुत बुरी चीज है, अच्छे अखलाक का मिल जाना बहुत बड़ी दौलत। लोग तो हजारों लाखों की तादाद में नमाज पढ़ने वाले हैं लेकिन अच्छे अखलाक वाले नहीं है, बहुत कम है। अक्सर देखा गया कि जिन लोगों को माशरे में बहुत नेक समझा जाता है, नमाजी समझा जाता है, कुरान का आशिक समझा जाता है, दीन का दाई समझा जाता है, दीन का मुबल्लिग समझा जाता है, उन लोगों की जबानें बड़ी कड़वी होती है, वो अपनी जबानों को कैंचियों की तरह चलाते हैं और दिलों को कतरते जाते हैं। इसलिए बुजुर्गों और भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने उम्दा और इतने आला अखलाक के मालिक थे तो हम उनकी उम्मत में हैं, हमको उनको आइडियल बनाकर चलना है। और हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ग़ालिबन इस रिवायत को नकल करने वाले हैं, फरमाते हैं कि एक गरीब आया मांगने वाला, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर एक कीमती चादर पड़ी
दुखी मांगने वाला है, मांगने के लिए आया है, हुजूर के मुबारक चादर को इतनी जोर से खींचा, सहाबी फरमाते हैं कि खींचने की वजह से चादर की चादर का निशान आपके गले के पास पड़ गया, इतनी जोर से खींचा जैसे लाल हो जाता है, लाल निशान आ गया। अभी ठीक मांगने वाला हमारे साथ ऐसा बर्ताव करे हमको कितना गुस्सा आएगा, हम उसको कुछ देंगे, उसे थप्पड़ लगाएंगे, तेरी ये औकात है, तू मांगने के लिए आया है, भिखारी है, मुझे जबरदस्ती खींच रहा है, हम उससे मारने मरने के लिए तैयार हो जाएंगे। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस भीख मांगने वाले फकीर ने उनकी चादर को पकड़कर इतनी जोर से खींचा कि आपके खूबसूरत जिस्म पर निशाना था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरा बराबर भी उससे नफरत का इजहार नहीं फरमाया, बल्कि फरमाया गर्दन को झुकाकर मुस्कुराते हुए फरमाया इसको कुछ दे दो, ये अल्लाह है हमारे नबी का, जो तुम्हारे साथ बुराई का मामला करे, ज्यादती का बर्ताव करे, उसके साथ नरमी का बर्ताव करो, उसके साथ अच्छे अखलाक का मामला करो। मैंने इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैहि का वाकया पिछले हफ्ते सुनाया था कि उसमें एक आदमी ने बड़े बाजार में गालियां दी, आपने अशरफियों की थैली ले जाकर उसकी खिदमत में रख दी, वो आदमी शर्मसार हो गया, पानी पानी हो गया और कदमों पर पड़ के माफी मांगा कि मुझे अल्लाह के लिए माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई, मैं कभी नहीं करूंगा। आज हम देखें अपने गरीबानों में छान कर देखें तो उस नबी के उम्मती होने का हम दावा करते हैं, लेकिन हमारी जबानों से हम कितनी तकलीफ पहुंचाते हैं, हमारी जबान से आज तक कितने लोगों को नुकसान पहुंचा है, कितने दिल टूटे हैं, कितने रिश्तेदारियों में दरार पैदा हुए। अल्लाह के यहाँ जवाब देना है, याद रखें इस जबान में कोई हड्डी नहीं है, इसको जैसे चलाते हैं वैसी चलती है और बहुत जल्द फिसल जाती है, लिहाजा जबान को अपने काबू में रखना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़बान को पकड़कर फरमाया कि जो आदमी अपनी ज़बान की हिफाजत करता है, ज़बान की और शर्मगाह की जमानत लेता है, मैं उसके लिए जन्नत की जमानत लेता हूँ। यानी जो आदमी अपनी ज़बान से गलत बात नहीं निकालेगा, जो आदमी अपनी शर्मगाह से गलत काम नहीं करेगा, बदकारी से बिनाकारी से अपने आप को बचाएगा, प्यारे आका ने फरमाया कि मैं अपनी गारंटी पर उसको जन्नत में लेकर जाऊंगा। लिहाजा अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखो। कोई इंसान चाहे छोटे से छोटा बच्चा हो, बड़े से बड़ा हो, हमारी जबान से उसको तकलीफ ना पहुंचे, उसका दिल ना टूटे और वो जलील और रुसवा ना हो, इसके लिए हमको बहुत मोहतात रहने की जरूरत है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुश्मनों ने इतना गलत किस्म का बर्ताव किया, लेकिन आपने उनके साथ अच्छाई का मामला किया, ये हमको तालीम है कि हमारे साथ कोई बुराई का मामला करे तो हम उसके साथ अच्छाई का मामला करें, हमारे साथ कोई जुल्म और ज्यादती करे हम उसके साथ हमदर्दी का, प्यार और मोहब्बत का बर्ताव करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लोगों ने तोहमतें लगाई, आपकी बीवी अम्मी आयशा पर तोहमत लगाई, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु जो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के बाप हैं, वो कुछ लोगों को अपनी तरफ से पैसे देते थे, उनकी देख रेख करते थे, बाकायदा उनको उनकी तरफ से वजीफा जाता था। जब मालूम हुआ कि मेरी बेटी के ऊपर इल्जाम लगाने में उनका भी हाथ है, उन्होंने कसम खाई कि आज के बाद से मैं इनको कुछ नहीं दूंगा। अल्लाह ताला ने और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि ऐ अबू बकर ऐसा करने की जरूरत नहीं है, उन्होंने अगर ज्यादती की है तो आप भी उन पर ज्यादती कर रहे हैं, उनकी रोजी रोटी का मसला है और उनकी उनका आप सहारा बने हुए हैं, तो आप बदला लेकर के उनको महरूम मत कीजिए। फौरन फिर अपनी बात से पलट गए, मैंने जो बात कही ऐसे नहीं करूंगा, अपनी बेटी पर संगीन इल्जाम डालने के बावजूद भी जब अल्लाह की तरफ से उनको मना लिया गया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जब मना किया गया, तो बाकायदा उन्होंने दोबारा अपना वजीफा जारी कर दिया।
भेजते थे, तो ये अखलाक है आला दर्जे के। हमको भी सोचना चाहिए कि हम कितने दर्जे पर अखलाक के फाइज हैं। आज हम अखलाक की बातें बहुत करते हैं, लेकिन अखलाक अमल के एतबार से हमारी जिंदगियां खाली हैं। लिहाजा बुजुर्गों और भाइयों, हमें अपने अखलाक को अच्छे से अच्छा बनाने की जरूरत है। जब हमारे अखलाक दुरुस्त होंगे तो गैर खुद ब खुद ऑटोमेटिक हमारे करीब आएंगे। आज हम लोग बार बार शिकायतें करते हैं कि लोग हमसे दूर हो रहे हैं, काफिर जो है वो हमसे हमसे नफरत करते हैं, हमने उनके साथ अच्छाई का बर्ताव किया ही कब है, हमने अच्छे अखलाक उनके सामने पेश किए ही कब है। और यकीनी बात है, आप अच्छे अखलाक जिसके सामने भी पेश करेंगे वो भी आखिर हमारे ही जैसा इंसान है, एक ना एक दिन उसका दिल पलटेगा, आपके अच्छे अखलाक की वजह से वो आपके करीब आएगा और आपके हर बात को तस्लीम करेगा। हमने कितनी जगह देखा, रास्ते में बस में जा रहे हैं, ट्रेन में सफर कर रहे हैं, बाजू वाले को बैठ कर अच्छे से बात की, उसको चाय पिला दी, उसको खाना खिला दिया, उससे प्यार मोहब्बत से बात किया, तो उसने अब हमारा फोन नंबर भी दे दिया, हमारा एड्रेस भी दे दिया, हमारे घर को भी आया, खा पी करके गया, अपने घर को बुलाया, तोहफे तहाय पेश किए। ये तो आम बात है, आप भी आजमा कर देख सकते। इसलिए आज हमारे अंदर अखलाक की बहुत कमी है। अल्लाह ताला ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छे अखलाक के आला दर्जे पर फाइज इसलिए फरमाया कि आपकी आदतों को, आपके अखलाक को, आपकी डिसिप्लिन को, आपके कैरेक्टर को आपकी आने वाली उम्मत देख देख कर आपको फॉलो करके उन अखलाक को अपनाए और उन अखलाक पर चलने वाली बने, इसलिए इतने मुझे अखलाक दिए। आज भी अगर हम अपने अच्छे अखलाक का मुजाहरा करेंगे वो दिन दूर नहीं है कि गैरों के अंदर से हमारी नफरतें खत्म होंगी, इंशाल्लाह जरूर खत्म होगी। मैं आपको यह वाकया बताकर अपनी बात खत्म करता हूँ। हफ्ते में एक बार हम लोग इतवार इतवार को एक सेब और एक संतरा, एक नारंगी पैक कर दे और किनवई हॉस्पिटल में सारे कैंसर के मरीज हैं वहां ले जाकर उनको बांट दे। तो हम इतवार की फजर के बाद जब उनके पास जाते, सारे गैर अक्सर गैर लोग हैं, जो मुसलमान है वो तो मानता ही है, तो गैर लोग हमको देखते ही पानी के बॉटल लेकर पहुंचते और हमारे कदमों पर गिर जाते, हमारे कदम छूते थे और रो रो कर बता देते कि देखो हम यहाँ 7 महीने से हैं, 8 महीने से हैं, 1 साल से हैं, 1.5 साल से हैं। बाकायदा कैलेंडर उनके पेट के पास लगा हुआ होता था, वो निशान डालकर करते हैं हम कब एडमिट हुए और इतने दिन हो गए और इतने वक्त में हम डिस्चार्ज होंगे। तो कैंसर जो है वो बड़ी खतरनाक बीमारी है, तो कैलेंडर लगा हुआ होता था, वो लोग आकर के हमारे पाँव पड़ते थे, हम कहते कि पाँव पड़ने की कोई जरूरत नहीं, तो वो लोग रो रो कर हमको बतलाते थे कि देखो हमारे रिश्तेदार एक बार दो बार आए, उसके बाद से आज तक उन्होंने हमारा चेहरा नहीं देखा, लेकिन आप हर हफ्ते आते हैं, हमको फ्रूट देते हैं, दुआ पढ़कर पानी पर दम करते हैं हमारी बीमारी को खत्म करने के लिए, हमसे खैरियत पूछते हैं, हमारी तबीयत पूछते हैं, आप इतने अच्छे इंसान हैं, हम आपके पैर पड़ने के लिए तैयार हैं। तो ये चीज कितनी अच्छी है, हम अपने अखलाक पेश करें गैरों को, इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया आप लोगों को देख रहे हैं कि फौज दर फौज, एक पूरा झुंड का झुंड, टीम की टीम, जमात की जमात आपके सामने आकर ईमान कबूल कर रही है। इंशाअल्लाह अगर हम अपने अखलाक को अच्छे से अच्छा बनाएंगे और अपनी जबान का इस्तेमाल सही तरीके से करेंगे तो गैर हमारे से बिल्कुल नजदीक आएंगे। आज तो हमारी जबान इतनी कड़वी हो गई है, गैर की बात तो बहुत दूर की है, अपने भी करीब आने के लिए तैयार नहीं है, अपने भी बात करने के लिए तैयार नहीं है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हुजूर ने, अम्मी आयशा ने फरमाया कि आपने कभी किसी औरत पर हाथ नहीं उठाया,
ham ajak ni aur logo par haath uthate hain sab buri tarah se peete hain halanki shariat mein mana hai aurat jo hai wo nazuk hoti hai teri basti se paida ki gayi hai us par rehmo karam ka bartao karna chahiye huzur ne farmaya ki auraton ke mamle mein bhalai ko hamesha pakde rakho aaj auraton ko maarte hain peete hain galan galoj karte hain sharab peekar sharab ke nashe mein mast hokar us par zulm o ziyadati karte hain ये बहुत मुश्किल इंसान की अलामत है जो औरत पर हाथ उठाए वो सबसे बड़ा मुश्किल है सबसे बड़ा वो कमजोर इंसान है लिहाजा कभी औरत पर हाथ नहीं उठाना चाहिए कभी ज्यादती और जुल्म का मामला नहीं करना चाहिए हमेशा प्यार का मोहब्बत का सलाम का मुरफ्फत का और किरदार का मामला करना चाहिए अल्लाह ताला ने इसी को इरशाद फरमाया व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम कि आगे फरमाया कि आपका परवरदिगार उसको भी खूब जानता है जो अल्लाह के रास्ते अल्लाह की राह से भटका हुआ है और उस रास्ते को भी जानता है जो अल्लाह के सही रास्ते पर चलने वाले हैं उन लोगों को भी जानता है यानी जो जहन्नम की तरफ जाने वाले हैं उनको भी अल्लाह खूब जानते हैं जो जन्नत की तरफ जाने वाले हैं उनको भी अल्लाह ताला खूब जानते हैं जो अच्छे अखलाक वाले हैं जो अच्छे किरदार वाले हैं जो अच्छे कैरेक्टर वाले हैं वो जन्नत में जाएंगे जो बुरे अखलाक वाले हैं जो रिश्ते नातों को तोड़ने वाले हैं जो दिलों को तोड़ने वाले हैं वो जहन्नम में जाएंगे इसी की जानिब इशारा किया गया है इंशाअल्लाह अगली आयतों की तफसीर हम अगले हफ्ते बयान करेंगे अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को कुरान करीम सीखने समझने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को अच्छे अखलाक वाला कामिल अखलाक वाला उम्दा अखलाक वाला इंसान बनाए और दूसरों को माफ करने वाला दूसरों के साथ हमदर्दी करने वाला प्यार और मोहब्बत के साथ पेश आने वाला हम सबको बनाए आमीन व आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह